अभी ये अनबॉक्सिंग होगा, अंदर क्या है नहीं है वो खाएंगे अभी काट के। पर आप लोगों से एक बात करनी थी कि मेरे तो व्यूज़ थोड़े बहुत आ रहे हैं, लेकिन सब्सक्राइब थोड़ा सा भी नहीं बढ़ रहा है। एक दो करके, बहुत दिनों के बाद एक दो करके बढ़ते हैं। तो मैं जितने भी लोग मेरे ये वीडियो देख रहे हैं सबको मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कमेंट करें। एंड मैं और कोशिश करूँगी कि आप लोगों को मैं और अच्छा अच्छा वीडियो दे पाऊँ। एंड सपोर्ट करें, प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। थैंक यू।